एक और वीकली माल लिया है 200 वाला। मेरे पास 973 डायमंड हो चुके हैं। चलो देखते हैं ये वाला क्या का हुआ। जस्ट ओपी है, जस्ट ओपी है। तो देखते हैं कितना डायमंड लगता है। चलो गाइस, पहले 5 डायमंड 44% का ऑफ है। देखते हैं, निकल जा निकल जा निकल जा निकल जा। पहले स्क्रीन में कभी नहीं। तो देखते हैं निकल डायमंड में निकलता है। चलो देख, चलो गाइस देखते हैं। और गाइस मेरे अकाउंट में अब 28 सब्सक्राइबर हो चुके हैं। 50 सब्सक्राइबर होने पर मैं किसी एक को निकाल के देने वाला हूँ। 50 सब्सक्राइबर होने पर मैं किसी एक को ये वाला निकाल के दूंगा। देखते क्या होता है। नहीं निकलेगा यार, आखिर में ही निकलेगा। देगा कभी नहीं देगा, एकदम आखिर में ही देगा ये वाला। हाँ पता है पता है। चलो गाइस 199 का एक्सप्लेन करते हैं। यार 499 डायमंड लगेगा यार। मेरे पास अभी सिर्फ 403 डायमंड है। चलो 100 डायमंड और टॉप अप कर लेते हैं। चलो 100 डायमंड का टॉप अप कर लिया। क्या पिचकुसा गन भी मिल गया यार। चलो गाइस देखते हैं। भाई साहब जस्ट देखो यार, कितना ओपी इमोट है, कितना ओपी इमोट है गाइस। मज़ा आने वाला है यार। चलो गाइस, मेरे 50वें सब्सक्राइबर होने पर मैं किसी एक को ये वाला इमोट गिफ्ट करने वाला हूँ। तो क्या देख रहे हो, जल्दी से जल्द सब्सक्राइब करो। 50वें सब्सक्राइबर होने पर किसी एक को ये मिल जाएगा। कम ऑन गाइस, सब्सक्राइब कर लो यार, दिल से बुरा लगता है यार। सब्सक्राइब कर लो कोई।